अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है? सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में हम एक नए मॉडल को फ्लाइंग कर रहे हैं। वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें और जो भी मेरे चैनल पे नए दोस्त होंगे कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में जो बेल आइकन का बटन है उसको भी प्रेस करें ताकि आपको मेरी वीडियो सबसे पहले पहुंच सके। ए पुत्र हटाते नहीं विकदे, ए पुत्र हटाते
आज उनके मैंने कटा डाली भाई। देखो तेरने वक्त इसी हाल में तीसरी दफा जो है मेरा